कुछ लड़कियां ऑटो में बैठने के बाद इस तरह से मुंह बनाती हैं जैसे बेचारी की मर्सिडीज कार खराब हो गई हो और उसे मजबूरी में ऑटो में बैठना पड़ रहा हो। पहले लोग बहुत जल्दी सो जाया करते थे, आजकल तो बस लेटे रहते हैं। जब तक मोबाइल थोबड़े पर ना गिर जाए मानते ही नहीं है कि नींद आ रही है। रात को मैं पानी पीने के लिए उठा था, लेकिन घर वालों ने मुझे चोर समझकर पीट दिया। सबसे हैरानी की बात यह थी कि मेरी बहन को पता था, फिर भी उसने मुझे लोहे के पाइप से मारा। ये भगवान क्या जुल्म है। मैंने एक बच्चे से पूछा, आज आंगनबाड़ी क्यों नहीं गए? बड़ी मासूमियत से कहने लगा, कमबख्त कल मुझे तौल रहे थे, क्या पता आज बेच दे। लड़कियां चाहे अपनी माँ से 4 घंटे बात कर लें, अंत में एक बात जरूर बोलती है, ठीक है मम्मी, फ्री होकर बात करती हूँ। और माँ सोचती है, पता नहीं बेचारी को ससुराल में कितना काम करना पड़ता है, 2 मिनट चैन से बात भी नहीं कर सकती। कितनी अजीब बात है, दुनिया के सारे नोटों पर तस्वीर मर्दों की है और कब्जा औरतों का।